गाइस, वेलकम टू आवर चैनल। मैं जतिन शर्मा आपके साथ आ गया हूँ एक नए व्लॉग के साथ। गाइस, मैं कहीं पे आया हुआ था और ये देखो, मैं आपको दिखाता हूँ मेरी गाड़ी का क्या हाल हुआ है। अभी तो मैं वहाँ से निकल गया हूँ, पर देखिए क्या हुआ है मेरी गाड़ी के साथ। जैसे कि आप देख सकते हैं, शीशा डाउन है क्योंकि ये किसी ने तोड़ दिया है। ये आप देख सकते हैं, सारा मिरर टूट गया है। ये देखिए, पूरी गाड़ी में मिरर के टुकड़े, कांच के टुकड़े हो गए हैं। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी पूरी गाड़ी में टुकड़े ही टुकड़े। तो गाइज, अब हम चलते हैं सीधा पास्को में, इसके सर्विस स्टेशन, इसका ग्लास डलवाएंगे और फिर देखते हैं आगे अपने नई डेस्टिनेशन पे चलेंगे। यहाँ मेरे को काम है कुछ, तो चलो गाइज सीधा अब आपको वहीं पे ले जाते हैं। पसंद में हल्दी खाने छपा रहा हूँ, सुनने में आया है वो लंदन में रहती है, अब भी जाके पहली टिकट कटा रहा हूँ। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't want. लगभग पहुंच ही गए हैं। और चलिए गाइस, चलते हैं और इसका मिरर चेंज कराते हैं। पता नहीं कितना टाइम लगाएंगे यार, होप सो जल्दी कर दें। Next one is Pasco, I think. मुझे लगता है ये एग्जिट है। चलो लेटेस्ट से, चलो जा सकते हैं। चलो गाइस, पहुंच गए हम, चलते हैं अब। मैं आ गया हूँ यहाँ पे, मैंने गाड़ी खड़ी कर दी है, तो चलो चलते हैं अब, देखते हैं क्या होगा। ये देखिए, काफी गंदी भी हो गई है और ये, तो मिलते हैं, सीधा अंदर ही चलते हैं। चलो, इन्होंने बोला यार थोड़ी देर वेट करने के लिए, क्योंकि अभी इनका वो आया नहीं है कोई इंस्पेक्शन वाला जो है, जो करेगा मतलब चेंज। बोला है कि वेटिंग एरिया में बैठो, तो बैठे हैं वेटिंग एरिया में। दिखाता हूँ मैं आपको, पीछे देखो, ये और भी लोग बैठे हुए हैं यहाँ पे, देख सकते हो। जैसे ये बाहर इनका वो शोरूम का वेटिंग एरिया, एजेंट बैठे हैं, ये बैठे पब्लिक और भी। और ये इनकी वर्कशॉप, आप इनकी वर्कशॉप देख सकते हैं। तो गाइस, मैं अब आपसे जरूर मुलाकात करूंगा जब गाड़ी का मिरर डल जाएगा। सो बाय गाइस। तो कल तो उन्होंने कुछ ज़्यादा ही लेट कर दिया था वहाँ पे मेरे को, और मेरे को कहीं जाना भी था,
तो मैं तो वहां से जब निकल गया, मेरे को कल टाइम नहीं मिला, तो अब मैं टाइम मिल गया है तो बनाने का। और हाँ, ये देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ग्लास उन्होंने लगा लिया है। ये देखिए, मैं आपको बाहर से दिखाता हूँ खोल के। ये देखिए, ग्लास लग चुका है बिल्कुल सही। और जो गंदी हो गई थी तो वॉशिंग भी करा दी है गाड़ी की। अब गाड़ी एकदम सही हो चुकी है। ये देखिए, एकदम फिट एंड फाइन, कोई दिक्कत नहीं है। ग्लास में प्रॉपरली वर्क भी कर रहा है, ये देख सकते हैं आप, प्रॉपरली वर्क भी कर रहा है। तो इस व्लॉग में बस इतना ही गाइस, मिलते हैं अगले व्लॉग में। ओके बाय।